अंकल, क्या आप मेरी ये गाड़ी लेकर अपनी कार में थोड़ी देर बैठने देंगे? हाँ हाँ जरूर, क्यों नहीं, दिखाना जरा। चलो बाय बाय। ये क्या अंकल, आप तो जा रहे हो, मुझे भी तो बैठाओ। अरे अंकल, मेरी गाड़ी तो दे दो। रो मत बेटा, तुम्हारे पापा अभी जिंदा हैं। मैं तुम्हारे लिए एक कार बनाता हूँ। यार दुनिया में कैसे कैसे लोग होते हैं। वो अमीर आदमी मेरे बच्चे का खिलौना छीन कर भाग गया। सच में यार, अमीर लोग होते ही ऐसे हैं। हम जैसे गरीब लोगों को दुख देकर न जाने उन लोगों को क्या मिलता है। यार मैंने कितने मेहनत से खिलौना अपने बच्चे को खरीद कर दिया था। दोस्तों, हम लोग बहुत गरीब है, हमारे पास इतना पैसे ही कहाँ है जो अपने बच्चों को बहुत महंगा खिलौना खरीद कर दे सके। लेकिन दोस्तों, क्या आपके भी पापा मेहनत करके खुद से खिलौना बनाकर आपको दिए हैं? तो पापा के लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा कार बना है। चलो अब इसे अपने बच्चों को दे देता हूँ।